Jai Hind, friends. Today on 18th of the March, we are here to start our third session of Netaji Memorial Series, in which we will pay our tribute to Colonel Gulbakh Singh Dhillon on his 107th birth anniversary. His trial, along with Major General Shahanwaz Khan and Colonel Prem Kumar Sehgal, proved to be the last nail in the coffin of the British Empire. Colonel Dhillon commanded the Battle of Irrawaddy against the forces of Field Marshal William Sleam. This Battle of Irrawaddy was the longest opposed river crossing in World War II. General Sleam wrote in his book Defeat into Victory that I have all ransom of military history and I could not undermine a single instance where a river had been so successfully held against determined assault. General Sleam's 14th Army were 30,000 men, apart having air support and artillery support, while the Nehru Brigade of Indian National Army, under the command of Colonel Gulbakh Singh Dhillon, had only 1,200 men. General Sleam noted in his memories that this action was the longest opposed river crossing attempted in any battle of the Second World War. And here I would like to mention that this longest opposed river battle has immense importance in Indian history also, as it gave sufficient time, almost 14 days, to Netaji Subhash Chandra Bose, along with the Rani Jhansi Regiment of Indian National Army, to retreat from the war front during the crucial time of Second World War. And today, we have with us Dr. Budha Rashmi Mani, sir, to pay our tribute to Colonel Dhillon. Dr. B.R. Mani, born in 1955, former Director General, National Museum and Vice Chancellor of National Museum Institute, has been a renowned field archaeologist, numismatist, and art critic who has earlier served as Additional Director General in the Archaeological Survey of India. He has a throughout first-class first career up to his master degree from Banaras Hindu University in 1976, receiving Acklecker Gold Medal and BHU Gold Medal, and completed his PhD on the life in the Kushan age in 1980 from BHU. He has been teaching in BHU and Central Institute of Higher Tibetan Studies from 1978 till 1984, when he joined the Archaeological Survey of India as Deputy Superintending Archaeologist. Since then, he has been involved in conservation of monuments in Maharashtra, Goa, Delhi, and Jammu and Kashmir. He discovered a large number of archaeological sites in these places, besides also in Uttar Pradesh and Haryana during his explorations. He has directed more than 19 excavations projects in the country. Recently, he re-excavated the sites of Kapilavastu, Rajghat, and Samadh in UP during 2013 to 2015. Dr. Mani was involved and guided the development of Swatantrata Swangram Sangrahalaya in late 90s in Salimgarh premises in Lal Kella. This was the place where the INA warriors were kept during the Red Fort trial. Dr. Mani interacted with Colonel Dhillon for many times while developing this museum. And today, he will share his memories with Colonel Dhillon with us. And moreover, as one of the prominent archaeologists of this generation, he will share his opinion about the importance of INA battle in Indian history in today's Vartalab. Sir, first of all, we express our thanks to you for giving us the opportunity to hear you today. And as I said that today we will start with your memories with Colonel Dhillon.
आपकी उनके साथ इंटरेक्शन की जो भी मेमोरीज है आप आज हमारे साथ शेयर कीजिए। जय हिंद टू ऑल, पर्टिकुलरली द टू ब्यूटीफुल लेडीज। आज 18 मार्च का दिन है और आज हम कर्नल जीएस ढिल्लों, जिनको हम प्रेम से तातू जी बुलाते थे, उनकी 107वीं बर्थ एनिवर्सरी है और ऐसे अवसर पर उनके प्रति हम अपना अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। तातू जी या कर्नल ढिल्लों 6 फरवरी 2006 को हमें छोड़कर चले गए, इस संसार से अलविदा हो गए। और ये एक ऐसा समय था जब मैं मुझे उनके जाने का बहुत देर से पता चला और मैं उस अवसर से शामिल नहीं हो सका क्योंकि मैं बाहर था। कर्नल ढिल्लों के विषय में बहुत सारी किताबें लिखी गईं, उन्होंने खुद अपनी जो ऑटोबायोग्राफी लिखी फ्रॉम माय बोन्स, वो उन्होंने मुझसे 1997 में कहा और मैंने बल्कि उनसे ये कहा कि आपके पास इतनी सारी मेमोरीज हैं, उनको आप कहीं आगे आने वाली पीढ़ी के लिए संजो दीजिए, एक जगह लिख दीजिए। क्योंकि समय, जब भी उनके पास समय होता था तो वो दो चीज करते थे, एक तो अपनी कविताएं सुनाते थे और दूसरी अपने वो संस्मरण सुनाते थे, खास तौर से जब उन्होंने INA ज्वाइन की 1942 में और उस समय से लेकर 1945 तक, जब रेड फोर्ट में उनका ट्रायल हुआ जनरल शाहनवाज खान और कर्नल PK सहगल के साथ, जो उनके साथ इंडियन ब्रिटिश आर्मी के दूसरे ऑफिसर्स थे और जिन्हें INA में ऊंचा स्थान मिला था। ये सभी किसी न किसी स्टेज पर राजबिहारी बोस और सुभाष चंद्र बोस से संपर्क में रहे। जैसा कि कर्नल ढिल्लों बताते थे, उन्होंने 14 पंजाब रेजिमेंट 1933 में ज्वाइन की थी और वो भी एक सिपाही के रूप में। वो ओरिजिनली चाहते थे एक डॉक्टर बनना, लेकिन उनके हेल्थ ने कभी साथ नहीं दिया, कभी दूसरे कारण पड़े। अल्टीमेटली उन्होंने पंजाब रेजिमेंट ज्वाइन की, एक सिपाही के रूप में ज्वाइन कर ली। लेकिन ज्वाइन करने के बाद उनकी ट्रेनिंग हुई और अल्टीमेटली वो IMA गए। 1940 में उन्होंने ग्रेजुएशन किया IMA से एंड उसके बाद ही गॉट हिमसेल्फ पोस्टेड इन द सेम 14th पंजाब रेजिमेंट, जहां पे वो एक सिपाही के रूप में काम कर चुके थे। वो अपने लाइफ के विषय में बहुत सारी बातें बताते थे। 1942 से 1945 के दौरान, जब 1945 में वो रेड फोर्ट और सलीमगढ़ दिल्ली पहुंचे, उस बीच की बहुत सारी बातें उन्होंने बताई थी, जिनसे प्रेरित होकर मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया कि आप इन्हें एक बुक फॉर्म में तैयार करिए। और उन्होंने कहा कि मैंने बहुत कुछ लिख रखा है और अल्टीमेटली उन्होंने बल्कि ये भी कहा कि ये कौन छापेगा,
तो मैंने एक हमारे मित्र हैं विकास आर्य, जिनका आर्यन बुक्स इंटरनेशनल पब्लिकेशन है दिल्ली में, उनसे बात की और उनसे कहा कि भाई ये किताब आप जल्दी से जल्दी छापिए और इसमें इनके कर्नल ढिल्लों के उन दिनों की कहानी आएगी जिसके विषय में लोग नहीं जानते हैं, और उसके उससे प्रभावित होकर उनके साथ उसने विकास ने मीटिंग की और अल्टीमेटली ये किताब छपी। फ्रॉम माई बोन्स जो उनकी किताब छपी उसमें उन्होंने कई जगह नेचुरली मेरा भी नाम लिया है, और इसलिए मैं अपने आप को कृतार्थ महसूस करता हूँ कि इतने बड़े देशभक्त और व्यक्ति ने मुझे पूरा सम्मान दिया। सलीमगढ़ में 1945 में उनको इम्प्रिजन किया गया था, और सिर्फ उनको नहीं बल्कि उनके साथ साथ कर्नल पीके सहगल और जनरल शाह नवाज खान भी इम्प्रिजन किए गए। बाद में वहाँ एक अलग जेल वाली बैरक थी जो अभी भी है, हम लोगों ने बाद में उसको रिनोवेट करके म्यूजियम के रूप में तैयार किया। उसमें जनरल मोहन सिंह को भी इम्प्रिजन किया गया था, और साथ साथ हजारों जो INA के वॉर प्रिजनर्स थे उनको वहां रखा गया था। कर्नल ढिल्लों की जो ये यात्रा रही, सिकंदराबाद में उनकी पोस्टिंग हुई सेकंड लेफ्टिनेंट के रूप में, और उसके बाद वो प्रगति के मार्ग पे आगे बढ़ते गए और यहाँ तक कि उनको पेनांग और ईपो में उनकी पोस्टिंग की गई, नॉर्थ ऑफ कुआलालंपुर जो कि ब्रिटिश मलाया में आता था, वहाँ उनकी पोस्टिंग हुई। वहां से वो उन्होंने मूव किया, सिंगापुर गए, फिर थाईलैंड के बॉर्डर पे उनको आना पड़ा, और ये वो समय था जब वर्ल्ड वॉर 2 स्टार्ट हुआ था। इसी समय ब्रिटिश फोर्सेस को सरेंडर करना पड़ा था। एक जापानी जनरल थे यामाशीता, उनके आगे, और इस तरह से जो ब्रिटिश वॉर प्रिजनर्स थे वो जापानीज फोर्सेस के कांटेक्ट में आए, और उसी दौरान मेजर फुजीवारा से उनकी मुलाकात हुई। कैप्टन मोहन सिंह भी उसमें थे शामिल, और इन दोनों ने मिलकर जो वॉर प्रिजनर्स थे उनको लेक्चर्स दिए, जिन्होंने अल्टीमेटली 1942 में INA ज्वाइन कर लिया। कर्नल ढिल्लों बात ही बात में बताते थे कि किस तरह से जैपनीज के साथ मित्रता हुई और किस तरह से फिर जनरल मोहन सिंह और दूसरे INA के सोल्जर्स के साथ जैपनीज का मतभेद हो गया, कैसे उनकी रास बिहारी बोस के साथ मुलाकात हुई, और फाइनली सुभाष चंद्र बोस ने उनको डायरेक्शन दिया और उनको 5th गुरिल्ला रेजिमेंट में सिंगापुर में कमीशन किया। उसके बाद उनको मूव करना पड़ा, वो बर्मा की तरफ आगे बढ़े, और ये सारी बातें उनको बिल्कुल इस तरह से याद थी जैसे
वो एक उनके आंख के सामने ये सारी बातें आज भी दोहराई जा रही हैं। इरावती की लड़ाई हुई, माउंट पोपा की लड़ाई हुई और अल्टीमेटली 1944 में उनकी मुलाकात फिर सुभाष चंद्र बोस जी से हुई और उन्होंने कर्नल ढिल्लो को नेहरू ब्रिगेड का कमांडर बनाया। उसी वर्ष मई में अनफॉर्चुनेटली आईएनए को के सोल्जर्स को, जिसमें ढिल्लो साहब मौजूद थे, लड़ाई में सरेंडर करना पड़ा और इनको ले जा करके रंगून के सिटी जेल में बंद किया गया। जून में 1945 जून में प्लेन से उनको कलकत्ता ले आया गया और वहां से बाय ट्रेन उनको दिल्ली ले जाया गया और दिल्ली आप को अगर अंदाज हो रेड फोर्ट और सलीमगढ़ जो एक लगा हुआ दूसरा फोर्ट है उसके बीच से रेलवे लाइन जाती है तो वहां कोई स्टेशन नहीं था लेकिन एक हाल्ट ऐसा बनाया गया था और उस जगह इन लोगों को डिसमाउंट किया गया और वहां से ले जा करके सलीमगढ़ में वहां की जो पुरानी मिलिट्री बैरक्स थी उनमें इन लोगों को इम्प्रिजन कर दिया गया 6 जुलाई 1945 से। उसके बाद आईएनए की जो ट्रायल हुई वो स्टार्ट हुई और उसी ट्रायल के फाइनल स्वरूप में कंबाइंड सर्विसेज डिटेल्ड इंटरोगेशन सेंटर ने 17 सितंबर 1945 से इस ट्रायल को रेगुलरली सुनना शुरू किया और फाइनली जो तीन हीरो थे आईएनए के, जनरल शाहनवाज खान, कर्नल प्रेम कुमार सहगल और कर्नल जीएस ढिल्लो, इन तीनों को के ऊपर चार्ज लगाया गया, वेजिंग वॉर अगेंस्ट द किंग, ये चार्ज लगा करके इनको इनका चार्ज जो ट्रायल कोर्ट थी उसने कहा कि ये चार्ज स्थापित होता है। लेकिन इस बीच में पूरे देश में हंगामे होने लगे, जगह जगह खासतौर से दिल्ली में विद्रोह होने की आशंका अंग्रेज ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन को हुई, नारेबाजी हो रही थी और लोग बड़ी संख्या में इकट्ठे होकर के ये कह रहे थे कि इनको रिहा किया जाए और ये जो अनरेस्ट है ये पूरे देश में फैल गया और आज तक लोग याद करते हैं जो एक डुएट उस समय लोगों ने गाना शुरू किया था और अखबारों में छपा था, लाल किले से आई आवाज, सहगल ढिल्लो शाहनवाज, तीनों की हो उम्र दराज। ये डुएट जो है वो बहुत पॉपुलर हुआ और पूरे हिंदुस्तान के बच्चे बच्चे इसको गाने लगे और दिसंबर के एंड में जनवरी के शुरू में 31 दिसंबर को तो ट्रायल कंक्लूड हो गई थी, जनवरी के शुरू में अंग्रेजों को इन तीनों को छोड़ना पड़ा और मुझे बताते थे
कर्नल ढिल्लों की, उसके बाद इन लोगों ने ट्रेन पकड़ी पुरानी दिल्ली स्टेशन से और ये लोग सब तीन के तीनों लाहौर गए, जहां लाहौर में इनका भव्य स्वागत हुआ। तो ये तो एक एसोसिएशन उनका आईएनए से और उनकी जो देशभक्ति थी उसके बारे में कुछ हम लोगों ने चर्चा की। अब आगे आप और जो जानना चाहें मैं उसकी बात करना चाहूंगा। सर, जो एक बात मुझे मतलब पूछना है कि ये जो स्वतंत्रता संग्रहालय बना गया था उस टाइम में 95-96 में शायद, this was the first initiative from any Indian government INA के ऊपर और एक जगह पे स्वतंत्रता संग्राम के वो मतलब the पूरे timeline को पकड़ने की जो कोशिश है, it was for the first time. And you went through all these documents and even the Delhi bomb case by Raj Bihari Bose and all these, I would like to say the ignored chapter of Indian freedom movement. Can you please share your journey with this history? जो जैसे जैसे आप लोग डेवलप करते गए वो जो आपकी मेमोरीज है। एक्चुअली आई आल्सो बिलोंग टू अ फैमिली व्हिच हैड फॉट द 1857 बैटल। सो हमारी पूरी फैमिली में हमारे ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर, फादर, मेरे मैटरनल ग्रैंडफादर, इन सब के अंदर ये जो देशभक्ति वाली भावना थी वो हमेशा से बनी रही। मैं आर्कियोलॉजिस्ट जरूर बना और आर्कियोलॉजी में मैंने अपना काम शुरू किया, लेकिन ये जो पेट्रियोटिज्म की बात है वो मुझे हमेशा अपील करती थी। जब 1992 में क्विट इंडिया मूवमेंट की गोल्डन जुबली मनाई जा रही थी 50 इयर्स, तो उस समय मुझे गवर्नमेंट से इंस्ट्रक्शन मिला कि आप कर्नल सहगल से इसके बारे में जानकारी लें और उनको ले आने का प्रयास करें। तो मैं कानपुर भी गया, वहाँ अनफॉर्चुनेटली सहगल साहब नहीं थे उस दिन जब मैं गया, बिना बताए मैं गया था, लेकिन वहाँ और लोगों से मुलाकात हुई, सुभाषिनी से मुलाकात हुई जो उनकी बेटी है, और उन लोगों ने बहुत सारी बातें बताई, कुछ पेपर्स भी की कॉपीज दी और ये कहा कि आपकी बात होगी जब सहगल साहब आएंगे। सहगल साहब से मैं कांटेक्ट में रहा और अल्टीमेटली 1992 में अगस्त में क्विट इंडिया मूवमेंट को हम लोगों ने बड़े ढंग से रेड फोर्ट में दीवाने आम में सेलिब्रेट किया। दीवाने आम में नॉर्मली कोई फंक्शन नहीं होते थे, उस समय मैं सुपरिंटेंडिंग आर्कियोलॉजिस्ट था, लेकिन मैंने कहा कि ये दीवाने आम बेस्ट प्लेस है क्योंकि नेताजी ने आवाज दिया था दिल्ली चलो की। तो अगर हम क्विट इंडिया मूवमेंट को वहां मनाएं जिसमें आईएनए के हीरो मौजूद हैं कर्नल सहगल, तो बहुत अच्छा होगा। और अल्टीमेटली क्विट इंडिया मूवमेंट का फंक्शन वहां हुआ रेड फोर्ट में, जिसमें कर्नल सहगल आए और उस दौरान मैं कर्नल सहगल से टच में था। कभी मैं हंसी में भी बताऊं, उनकी एक बड़ी सुंदर सी फोटो है जब वो सेकंड लेफ्टिनेंट थे या लेफ्टिनेंट थे, उस समय की एक फोटो है जिसमें नीचे उन्होंने लिखा है विथ लव और दस्तखत किया है।
तो वो मैंने ऐसे ही बात ही बात में कहा कि सर ये आपने फोटो किसको दी थी। तो उन्होंने एक टैप लगाया मुझे और कहा कि सब तुम जान लेना चाहते हो। एक्चुअली वो कैप्टन लक्ष्मी को उन्होंने प्रेजेंट किया आई था। गेस्ट सो तो उसके बाद फिर वही फोटो बड़ी करके मैंने उनको दी और मैंने कहा कि अब ये फोटो आप मुझे दे दीजिए साइन करके अपना। तो उन्होंने वैसे ही विथ लव करके और ग्रीन पेन से लिखा और वो मुझे साइन करके दिया। और ये फोटोग्राफ वो और दूसरी जो कर्नल ढिल्लों वाली है ये दोनों फोटोग्राफ वहां सलीमगढ़ के म्यूजियम में लगी हुई है। तो ये तो बात थी 1992 के उस फंक्शन की। अनफॉर्चुनेटली 2 महीने बाद उसी वर्ष कर्नल सहगल की मृत्यु हो गई, वो नहीं रहे। लेकिन बाद में मैं कैप्टन लक्ष्मी से टच में था, सुभाषनी जी से टच में रहा और उनके परिवार के दूसरे लोगों से टच में था। 93 में हम लोगों ने डिसाइड किया, अच्छा 92 में कर्नल सहगल से उस समय हमारे डीजी थे मिस्टर जेपी जोशी, उन्होंने कहा कि इनको आप ले जाइए और बल्कि वो साथ में भी गए और उन्होंने कहा कि ये जो जहां INA का ट्रायल हुआ था उसको आइडेंटिफाई करना। तो हम लोगों ने कई रन किए। उन्होंने कहा कि मुझे पहले आप सलीमगढ़ ले चलिए जहां हम लोग इम्प्रिजन थे, वहां से ट्रक में हम लोगों को बंद करके ले आया जाता था। और उसके बाद फिर उन्होंने एक बैरक आइडेंटिफाई की थी। लेकिन बाद में ऐसा लगा कि शायद ये बैरक नहीं थी, वो 3 मंजिल की बैरक थी जिसमें INA का ट्रायल हुआ था और ये वाली बैरक जो कर्नल सहगल ने आइडेंटिफाई किया था ये 2 मंजिल की थी। हालांकि वहां स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय की स्थापना हुई, लेकिन ये स्थापना उस समय हुई जब हम लोग ढिल्लों साहब को यहाँ ले आए। वो भी बड़ी अजीब सी कहानी है कर्नल ढिल्लों को यहाँ ले आने की। मुझे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर में बताया गया कि ढिल्लों साहब शिवपुरी में कहीं रहते हैं, अब आपको जा करके उनको खोजना होगा तो वहां पता चल जाएगा। मेरे एक चाचा जी जिंदा थे, उनसे भी मैंने पूछा, उन्होंने कहा हाँ मैं भी जानता हूँ, शिवपुरी में कहीं रहते हैं और कुछ कुछ वो खेती वगैरह करवाते हैं। तो बस इतने एड्रेस को लेकर के हम लोग शिवपुरी गए। शिवपुरी गए, वहां शिवपुरी शहर में पूछा, आसपास लोगों से पूछा, फिर किसी ने बताया कि हाँ वो तो INA के जो ढिल्लों साहब हैं सरदार जी की बात कर रहे हैं। मैंने कहा सरदार जी की बात कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि वो हतोद करके एक गांव है वहां रहते हैं। तो उनसे वहां का रास्ता वगैरह पता करके, और बड़ी खूबसूरत जगह है, वो पहाड़ियां हैं, पहाड़ियों के नीचे मैदान है जहाँ बहुत सारे जो आज के पुराने पंजाब से लोग रिफ्यूजी होकर आए थे, उन लोगों को जगहें दी गई थी, उन लोगों ने वहां आबाद किया और खेती बाड़ी शुरू की। वहां कुछ मंदिर भी हैं, कुछ जैन मंदिर हैं, कुछ दूसरे हिंदू मंदिर हैं। तो उस बीच से हम लोग निकले और वहां खोजते हुए इनके बेटे के यहाँ पहुंच गए, क्योंकि इनके 2 बेटे हैं अमरजीत और सर्वजीत। तो उस समय सर्वजीत जी के यहाँ हम लोग गए। सर्वजीत ने कहा कि हाँ वो तातू जी तो रहते हैं और वो, लेकिन वो अलग से रहते हैं। उन्होंने कुछ प्लॉट हम लोगों को दे दिए हैं, कुछ बड़े भैया को दे दिए हैं, कुछ अपने पास रखे हैं और वो अपनी लाइफ में किसी का इंटरफेरेंस नहीं पसंद करते, इसलिए वो
अलग घर में रहते हैं, हम लोग बस उनसे मिलने जाते हैं। तो मैंने कहा मैं चलना चाहता हूँ। वो हमें ले करके वहां गए, वहां गए तो पता चला कि ढिल्लो साहब भी वहां से गए हुए थे ग्वालियर और वहां थे नहीं। फिर बड़े हताशा लगी। फिर उनके घर की फोटोग्राफ, उनके कमरे की जहाँ सोते थे, जहाँ खाते थे, जहाँ और उनका वो था, वो सब हम लोगों ने फोटोग्राफ ली। बहुत सारे, चूंकि सरजीत साथ में थे तो उन्होंने पेपर्स दिखाए और हम लोगों ने वो पूरी लिस्ट तैयार की, इसमें क्या ऐसी चीज है जिसको हम कल को जब उनसे मुलाकात होगी तो उनसे कहेंगे कि आप संग्रहालय के लिए दीजिए। तो वो लिस्टिंग वगैरह करके और फिर अल्टीमेटली हम लोग उस समय तो वहां से लौट आए। कुछ सामान भी उन्होंने दिया, कुछ पेपर्स वगैरह फोटोग्राफ्स दी, तो वो सब लेकर के आए। कुछ उनके पास अपने रिकॉर्ड की थी, वो भी उन्होंने दिए और वो लेकर के हम लोग आ गए दोबारा। फिर उन्होंने खुद फोन किया ढिल्लो साहब ने, और मैं तो चौंक गया जब उनका फोन आया। तो पूछा उनसे कि आपसे कब मिल सकते हैं। उनका कभी भी आ जाओ, तुम लोग आए थे उस समय मैं था नहीं, अब फिर से आ जाओ। तो हम लोग दोबारा फिर प्लान बना करके गए शिवपुरी, और इस बार तातू जी मिले। उनके यहाँ कोई उनके छोटे बेटे सरजीत के यहाँ कोई फंक्शन भी था घर का, तो उस फंक्शन में भी शामिल हुए और फिर उन्होंने सारा घुमा करके दिखाया। और मैंने कहा कि जैसे आपके बेटे अमरजीत और सरजीत हैं तो मुझे अपना बेटा ही समझिए। तो उन्होंने कहा कहाँ तुम मेरे तीसरे बेटे। मैंने कहा ठीक है। उसके बाद मैंने कहा कि अब मैं किसी काम से ही आया हूँ, कह रहे थे मैं समझ रहा हूँ तुम मुझसे आईएनए की चीजें चाहते हो, वो सब मैं जानता हूँ। तो मैंने कहा बस अब आपसे कहने की जरूरत नहीं है। आप मुझे जो भी दे सकते हो दे दीजिए। तो उन्होंने अपनी उस जमाने की ड्रेस निकाल करके दी, अपने जूते दिए, अपना एक उनकी खंजर था वो दिया, बहुत सारे पेपर्स दिए और बड़ी रेयर फोटोग्राफ्स दी। कुछ तो गांधी जी की फोटोग्राफ भी थी और दूसरी फोटोग्राफ थी, वो सब लेकर के खुशी खुशी हम लोग दिल्ली आए। और हमने कहा कि हमारे अब तो दोनों म्यूजियम तैयार हो जाएंगे, एक तो स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय जो रेड फोर्ट में बनेगा, और दूसरा स्वाधीनता सेनानी स्मारक जो बगल वाला जो फोर्ट है सलीमगढ़ फोर्ट, वहां बनाएंगे। और सलीमगढ़ फोर्ट में फिर हम लोगों ने ये डिसाइड किया कि हम कहाँ कहाँ क्या क्या चीजें रखेंगे। तो चूंकि स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय 1857 से लेकर के आगे तक का था, तो उसमें हम लोगों ने वो सारी चीजें रखी जो आईएनए के अलावा भी थी। उसमें नेताजी सुभाष चंद्र बोस की कुर्सी भी है और दूसरी चीजें हैं। वहां हम लोगों ने कुछ डायरमा भी तैयार कराए। उन डायरमा में एक उस समय तातू जी आए दिल्ली और यहाँ आकर के करीब 1.5 महीने तक वो रहे, और रोज सुबह वो रेड फोर्ट आ जाते थे और अपने सामने बैठ करके उन्होंने फोटोग्राफ्स वगैरह रखी हुई थी, उनको देख देख करके बताते जाते थे कि यहाँ ये बैठता था, यहाँ ये बैठता था, इसकी इसको ऐसे बनाएं, इसको ऐसे बनाएं। और उनकी निगरानी में सारे वो डायरमा तैयार हुए जो आईएनए की ट्रायल के डायरमा थे। इस अवसर पर मैं एक बात और कहना चाहूंगा कि उन्होंने ये चीजें तैयार कर ली, लेकिन उन्होंने कहा कि ये वो जगह नहीं है जहां आईएनए की ट्रायल हुई थी। उन्होंने कहा आईएनए की ट्रायल जो हुई थी वो 3 मंजिल वाली बिल्डिंग में हुई थी।
हम लोगों ने सारे रिकॉर्ड्स देखे, सब कुछ देखा, कहीं कुछ नहीं मिला। बस सिर्फ इतना मिलता था कि रेड फोर्ट में ब्रिटिश बैरक्स में ट्रायल हुई थी। अब मैं बड़े पशुपेश में पड़ा कि हम किस बैरक को माने कि जहां वो ट्रायल हुई। तो ऐसे ही एक बार उनके साथ एक बैरक से दूसरे बैरक घूम रहा था, वो भी थक गए थे। उनके हाथ में एक किताब रहती थी, थ्री ट्रायल्स ऑफ रेड फोर्ट। तो वो मैंने अपने हाथ में ले रखी थी, उस पर थोड़ा पसीना लग गया हाथ का, गर्मी के दिन थे। तो उस पर उन्होंने फिर मुझे एक झपड़ मारा और कहा कि ये मेरी किताब तुमने खराब कर दी, मैं इतने ध्यान से रखता हूँ इसको, हंसी में। उसके बाद फिर जब सलीमगढ़ से रेड फोर्ट आते हैं तो दूसरी जो बैरक है उसमें मैंने कहा कि आप यहीं रुकिए, ये तीन मंजिल की तीन बैरक हैं, इसमें मैं ऊपर जाता हूँ और मुझे कुछ समझ में आ रहा है, मैं एक बार देख करके कंफर्म होता हूँ फिर आपको बताऊंगा। तो उन्होंने कहा जाओ। मैं ऊपर गया तीसरी मंजिल, दूसरी मंजिल पे, मैंने थर्ड स्टोरी के ऊपर वाली टॉप स्टोरी पे, और वहां जाकर के मुझको वो एविडेंस, क्लिंचिंग एविडेंस मिला जो मैंने देखा था, जो ट्रायल वाली फोटो थी उसमें। अगर आपको ख्याल हो और ना भी हो तो आप फिर से वो फोटो निकाल करके देखिएगा। एक प्लेटफॉर्म बना हुआ है, उसके पीछे कुछ ब्रिटिश ऑफिसर्स बैठे हुए हैं और उसके पीछे एक आर्च है जिसमें शीशे लगे हुए हैं, वो आर्च है। और उस आर्च की जो रिब्स हैं, उसमें लास्ट वाली रिब, राइट साइड वाली, उसका एक टुकड़ा टूटा हुआ था। तो मुझे वही लगा था कि हो सकता है यहाँ कोई चेंज तो हुआ नहीं अभी तक, ये तो ऐसे ही पड़ा हो रहा है। तो हो सकता है 1945 से लेकर के और 1995 तक के बीच में शायद रिपेयर ना हुई हो तो वो एविडेंस मिल जाए। तो वो जब वहां जाकर के देखा तो मैं तो उछल गया। फिर उसके बाद मैंने एक चीज और देखी, वहां जो स्विच बोर्ड लगे हुए हैं दोनों साइड में, वो उसके स्विचेस वगैरह तो खत्म हो चुके थे, बोर्ड ही खत्म हो चुका था, गल गया था, लोगों ने हटा के फेंक दिया होगा, लेकिन उसका दीवार में इम्प्रेशन था। तो उसको देख करके मैं फिर भागा हुआ नीचे आया। मैंने कहा कि वो जगह मिल गई, यही बैरक है जहाँ आईएनए की ट्रायल हुई थी। तो उन्होंने कहा वंडरफुल फाइंडिंग। फिर वो भी गए मेरे साथ ऊपर, और हमारे साथ और भी कोलीग्स थे। ऊपर जाने के बाद फिर वो हम लोगों ने देखा, उन्होंने कहा, मेरी पीठ ठोकी और कहा कि तुम सही आर्कियोलॉजिस्ट हो, तुमने अंत में इसका पता कर ही लिया और यही वो बैरक है। अब कभी कभी अफसोस होता है कि वहां रेड फोर्ट में किस तरह से रिपेयर का काम हो रहा है, वो सारी चीजें रिकॉर्ड पे हैं, लेकिन लेकिन जो लोग कंजर्वेशन कर रहे हैं उनको उस बात का ख्याल रखना आवश्यक है कि उसमें चेंज ना करके उस बैरक को एज द बैरक वेयर द ट्रायल टुक प्लेस वैसे उसको लगा करके रखें। तो हम लोग लगातार फोन से संपर्क में रहे 97 में, जैसा कि मैंने बताया, मैंने कहा कि आप वो हमारी किताब छपनी है वो उसका इंतजाम करिए। फिर उनकी फ्रॉम माय बोन्स किताब छप करके आए। इस बीच में बहुत सारी चीजें उन्होंने जो बताई उनको ध्यान में रखते हुए सलीमगढ़ में उन लोगों को बंदी बना के रखा गया था और रेड फोर्ट में उनकी ट्रायल हुई थी। तो हमारे सामने ये भी सवाल था कि सलीमगढ़ को हम डेवलप करें। उसी साल मैंने सलीमगढ़ में एक्सकवेशन भी कराया था, जहाँ करीब 1000 ईसा पूर्व की पॉटरी वगैरह मिली थी और
दूसरे सामान मिले थे उनको, उनके लिए एक बैरक मैंने रखा, लेकिन पहली बैरक जिसमें इन तीनों को रखा गया था, शाहनवाज खान, प्रेम कुमार सहगल और गुरबख्श सिंह ढिल्लों, इन तीनों के को डेडिकेट करते हुए पहली बैरक इनके नाम की रखी गई। एक कहानी वो बताते, हम लोग कम्युनिकेट करते थे क्योंकि बगल में रेलवे लाइन है, तो रेलवे लाइन से आने जाने वाले लोगों से बातें होती थी क्योंकि लोगों को पता था कि इन लोगों को यहाँ रखा गया है, तो उनसे बातें भी होती थी। तो जब अंग्रेजों को पता चला कि इन लोगों ने ये कम्युनिकेशन करना शुरू किया है, तो वहां से इन तीनों को उठा करके उसके आगे दूसरी बैरक में ले गए। तो उस दूसरी बैरक को जब हम लोगों ने डेवलप किया तो उसको INA के फोटोग्राफिक गैलरी बनाया और वो डेवलप किया। उसके बाद तीसरी बैरक जो है वो उसमें वो एक जेल की बैरक है, उसमें दोनों साइड से बीच में एक पतली गली जाती है और दोनों साइड में सेल्स हैं। उसमें जनरल मोहन सिंह को रखा गया था, तो उस बैरक को हम लोगों ने जनरल मोहन सिंह को डेडिकेट करके INA की वो बैरक भी बनाई। तो इस तरह से तीन बैरक INA की और एक बैरक एक्सकवेशन की और पांचवी बैरक गांधी जी की, ये हम लोगों ने वहां पांच बैरक उसी साल एस्टेब्लिश की, जिनका उद्घाटन तत्कालीन राष्ट्रपति ने किया। और इधर स्वाधीनता और इसका नाम उन्होंने दिया स्वतंत्रता सेनानी स्मारक, और जो रेड फोर्ट में बना उसका स्वाधीनता संग्राम संग्रहालय, और उस स्वाधीनता संग्राम संग्रहालय का उद्घाटन तत्कालीन प्रधानमंत्री ने किया था। तो ये ब्रीफ में तातो जी को मेरी होमेज आज के दिन उनके 107वें जन्मदिन के अवसर पर। मैं तो ये, मेरा तो ये मानना है कि स्वाधीनता संग्राम में जो आखिरी कील ताबूत में ठोकी गई वो इन्हीं INA के सोल्जर्स और नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में आज हम सब आजादी का जश्न जो मनाते हैं वो उसी की देन है कि आज हम सब फ्री हैं हिंदुस्तान में, और इसका सारा श्रेय, हाँ ठीक है, हमारे दूसरे स्वाधीनता सेनानियों को भी है, उन्होंने भी अपने अपने ढंग से पहल की और देश सेवा में, देश की स्वाधीनता में उनका अपना योगदान है, लेकिन जो आखिरी चरण में जब वर्ल्ड वॉर सेकंड समाप्त हो रहा था उस समय अंग्रेजों को भगाने का काम किया वो INA नहीं किया, और INA की ये तीनों ही दो। सर, हियर आई वुड जस्ट लाइक टू मेंशन द प्रेजेंस ऑफ आवर मेंटर फॉर दिस मेमोरियल सीरीज एंड आवर वर्क विद नेताजी 125th एनिवर्सरी। ही इज श्री अभिजीत रॉय, यू कैन सी हिम इन आवर स्क्रीन। He is the grandson of Shri Sharad Chandra Bose, the elder brother of Subhash Chandra Bose. So, actually, Abhijit uncle wished to interact with you through this platform. So, he joined us just now. So, I will now request Abhijit uncle to continue this conversation. Jai Hind, sir. Jai Hind. It's a great pleasure on my part to see you and to interact with you.
Anushka has given me the opportunity. Being a very humble and common man, I really feel proud when I see such people in front of me who have really worked so hard on behalf of the Archaeological Society of India to build up many monuments and to reconstruct many monuments. So one thing I would like to bring your kind information, one particular part is the Battle of Irrawaddy. Now, that was a record thing that Colonel Gurbakhsh Singh Dhillon was giving the leadership of only 1,200 soldiers. And the soldiers who did not have proper rationing, they did not have modern equipments, and those days war armaments. But they were fighting against a great army led by General Slim. Now this army, which was advancing and trying to cross the Burma, Indo-Burma border and get inside the Burmese territory. Now, they were not only the English troops, they were actually the Allied forces, where apart from the British troops, there were American troops, Canadian troops, Australian troops, and the French troops. So this huge Allied forces, he was facing, Colonel Saab was facing, Uncle Dhillon, who was facing this. Yeah. He fought with just 1,200 people and did not allow this army, this Allied Forces army led by General Slim, for 14 days to cross the Irrawaddy River. Now, this is of great importance in the history of Indian independence movement. Because at that time, if you realize the fact, at that time, Netaji was in Rangoon. And along with Netaji, the entire regiment of Rani Jhansi Regiment was present there. Because I have heard, I don't know how far it is true, but I have read it in a book, that Netaji had ordered the entire Rani Jhansi Regiment to be present there at Rangoon, because of the fact that he told the Ranis that when we enter the plains of India and we come at the city limits of the city of Calcutta, you will be leading the rally inside Calcutta. The rally of the INA, which will enter Calcutta, will be led by Rani Jhansi Regiment. This was a promise made by Netaji himself to the Rani Jhansi Regiment. And for that purpose, the entire Rani Jhansi Regiment was staying at Rangoon along with Netaji. Now, this 14 days, this vital 14 days, enabled Netaji, along with the Rani Jhansi Regiment, to retreat to the jungles of Arakan and the jungles of Burma. And if we recall, we have heard it from many Japanese generals also in the past, after that Japan repeatedly requested Netaji to come along with them because the situation was not very conducive. There were airstrikes going on. But Netaji was firm enough. He said that until and unless I see myself, all the Ranis are safely and securely, they are positioned in a place where there is no, fear of the British or the Allied forces or the enemy forces to capture them, I am walking with them. Let the airstrike be there, let there be machine gun firing from the planes, let them kill me, I don't mind.
but I am not leaving them in despair, leaving these Ranis in despair and other INA officers, and I'm flying with you, or I'm just trying to escape with you. So this was actually the leadership quality of Netaji. This leadership quality, and for that, today also when we see, then we, if we meet any of the INA officers who are above 90 years or nearing 100 years, we see their respect towards the Commander-in-Chief. No doubt that this charisma, this personality of the great man, Netaji Subhash Chandra Bose, was so much that these people, they fought this more than 3 months of war. More than 3 months of war at Nagaland and Manipur. And at the later stages, they did not have the rationing. They did not have arms and ammunition, but they fought like tigers. They fought like tigers. And that leaping tiger, which was taken in the flag from Tipu Sultan's flag, that tiger was alive at that time at the Nagaland and the Manipur sector. So we could see those. And if you recall, there is an organization of the British Army officers in England. They had a voting that what is the toughest war they have fought during the World War. So this Nagaland War, according to them, they call it Nagaland War. This Nagaland War was the toughest war they have fought during the World War. Even tougher than the Battle of Normandy, and even tougher than the Battle of Waterloo. So this respect, the British generals who were there, the British officers who were there participating in this war, they had acknowledged the Azad Hind Fauj for such a gallantry battle of more than about 3.5 months at the Manipur and Nagaland sector. But sir, the unfortunate part is that our Indian historians have totally ignored and forgotten this. Now, as a common man, my question is, when can we find such a historian who will write the true history of Indian independence movement? It is not there. The history which has been taught to three generations, it's a distorted and wrong history. Where the, as you said yourself, that the last thrust given to the British Empire was by the INA. And after the Red Fort trial, what happened was a history. The naval mutiny happened, the police mutiny happened in MP, and in Barrackpur, the Air Force officers who realized that they had done such a great mistake of fighting against their own brothers, they started boycotting the lunch at the Air Force canteen. And when the British could realize that the army is going against them in a cabinet meeting held in England, where Sir Clement Attlee and the other ministers and the entire British cabinet, they realized and they agreed that it is high time for them to leave India, because a civil war-like situation is being arrived in the country. After that, we know what happened. The entry of Lew Earl Mountbatten, becoming the last Governor General of British India and ultimately becoming the first Governor General of Free India. That's a question we always ask ourselves, we don't get the answer. Now, the role of this particular gentleman, Lord Mountbatten, when Singapore was captured by the Allied forces, recaptured by the Allied forces, Lord Mountbatten, I believe, he had a big hope that he would capture Bose. But Bose was not there.
And in retaliation, what he did, he blew out the memorial of INA warriors, the 26,000 warriors who were martyred in the Nagaland Manipur sector. And that war memorial, whose foundations was laid by Netaji himself, he blew that memorial with dynamite. I don't know what type of bravery Mountbatten was showing there by doing this, but the civilized English people showed how much civilized they were by blowing out the war memorial of the martyrs of the war. So, sir, these things are not there. What we repent is that our history, our true history of Indian independence movement, is yet to be written after so many years of independence. So I would rather request stalwarts like you, sir, and other people who are there to initiate this particular movement and see that the true history of Indian independence movement is written and documented in the textbooks. No, exactly. Actually, while we were discussing with Mani sir before the program, I told him that in the final segment we will discuss with him that actual how much importance we have given to the armed revolution and the battle of INA in Indian independence and how much it should be given. So that part was actually left still now. So sir, can you please discuss that how much importance it should be given to this armed revolution and finally the battle of Indian National Army? You know, as Mr. Bose has said very rightly, that the true history has to be written. There might have been some reason, some pressure, because of which that history has not yet come in front of the, particularly in front of younger generations. So that somebody, maybe from the younger generation, may come forward who knows about the freedom movement, who has read about it, who has good knowledge about the freedom movement, and he can very well analyze what had happened and what had impacted in the final blow to the British government. So I fully agree with Mr. Bose what he said, and somebody has to come forward. And I hope now the time is right. People will come ahead and they will definitely move towards making the history a factual one. Sir, and that will probably be the. I would like to make a correction here, sir. My surname is not Bose, because my mother hailed from the Bose family. My mother was the eldest daughter of Sarat Chandra Bose. So I'm Abhijit Ray. Number one. Number two, which I would like to stress upon a point, sir. There is a book. There is a book written by Professor R.C. Mazumdar. ये जो किताब है सर, ये प्रोफेसर आर सी मजुमदार का, उसमें आपका तीन वॉल्यूम में है, एंड द वॉल्यूम थ्री, द लास्ट वॉल्यूम, इट कंटेन्स द टोटल आईएनए एपिसोड एंड इट गिव्स अ ट्रू पिक्चर. ये एक 1857 साल फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, वहां से लेकर 1947 तक जो हिस्ट्री है, ये दिखाया गया है, वो लिखा गया है. ये तो एक बात है. तो ये जो
किताब है, सारे तीन वॉल्यूम है, इसको हम यूनिवर्सिटीज में रेफरेंस बुक हिसाब से ले सकते हैं, और जो नेशनल आर्काइव है उसमें भी हम ये किताब को ऐड कर सकते हैं। ये गया एक नंबर सर। दो नंबर बात यह है कि कोई 1950 साल के आसपास के बाद जब पार्लियामेंट में एक आवाज उठी थी, आपको शायद पता है कि कुछ पार्लियामेंटेरियंस वो चाह रहे थे कि हमको भाई हमको जानकारी मिले INA की हिस्ट्री के बारे में। तो अब प्रधानमंत्री नेहरू जी थोड़ा दबाव में थे, तो उन्होंने प्रोफेसर प्रतुल गुप्ता को कहा कि वो भी एक हिस्टोरियन है, नामी जाने हिस्टोरियंस है, वो बाद में विश्व भारती के वाइस चांसलर भी रहे थे। तो प्रोफेसर प्रतुल गुप्ता को उन्होंने कहा भाई आप थोड़ा एक किताब लिखिए। तो प्रोफेसर प्रतुल गुप्ता उनको टीम लेके वो जापान गए, फिर साउथ ईस्ट एशिया में घूमे बहुत जगह, के उन्होंने एक मैन्युस्क्रिप्ट तैयार किया। काफी उनका रिसर्च का जो वो था अल्टीमेट रिजल्ट ऑफ रिसर्च, उनको लेके उन्होंने एक मैन्युस्क्रिप्ट तैयार किया। पर अब उस समय के आदमी बहुत भोले थे, वो मैन्युस्क्रिप्ट का जो कॉपी है उन्होंने अपने पास नहीं रखा, उन्होंने नेहरू जी को दे दिया। नेहरू जी ने कहा ठीक है मैं देखता हूँ, मैं इसको किताब निकालूंगा। सर दैट मैन्युस्क्रिप्ट, लेट मी टेल यू सर, इज येट टू सी द डे लाइट, एंड वॉट वी नो राइट फ्रॉम द बिगिनिंग, वो मैन्युस्क्रिप्ट अभी वो डिफेंस मिनिस्ट्री के आर्काइव्स में पड़ा हुआ है। तो कैन वी मेक एन इनिशिएटिव सर कि वो जो मैन्युस्क्रिप्ट है उसे डिफेंस मिनिस्ट्री के आर्काइव से निकाल के, या होम मिनिस्ट्री के आर्काइव कहीं भी है, आई एम नॉट वेरी श्योर, वो आर्काइव से निकाल के द गवर्नमेंट टेक्स एन इनिशिएटिव to print it as a book. That is history of INA written by Professor Pratul Gupta and his team. So, ये दो चीज रेफरेंस तो हमारे पास है। तो हिस्टोरियंस जो लोग लिखने की इच्छा करते हैं, who are eager to write the true history of Indian Independence Movement, ये सिर्फ यंग जनरेशन के लिए नहीं है सर, ये तीन जनरेशन, मैं आई एम द अनफॉर्चुनेट फर्स्ट जनरेशन आफ्टर 1947, माय सन्स आर द सेकंड जनरेशन एंड माय ग्रैंडचिल्ड्रन आर द थर्ड जनरेशन। तीन जनरेशन वी हैव स्टडीड अ डिस्टॉर्टेड अनट्रू एंड हाफ ट्रू हिस्ट्री, सो दिस हैज टू बी करेक्टेड सर। सो वी नीड योर हेल्प, वी नीड your help so that with these two references at least some books can be written and it may be documented in the syllabus of the schools and in fact, I am an archaeologist, field archaeologist, so this is in fact not my subject, it's only my interest. That's what I said, sir. It is your interest. If you show your interest in this, particularly in the government level or anywhere it's there, the historians would come out. Because, sir, I agree that you are an archaeologist, but you are the person who is taking care of the historical monuments. So, if the historical monuments are right, some period of time. In fact, I retired 6 years ago. So, yeah. I'm like an ordinary citizen of India. So, but still, whatever I can do, I'll certainly do. And Thank you, sir. Thank you very much, sir. Thank you very much, sir. That is what my honest request is, because we have been trying. Our main demand now, हमारा जो main demand, हम तो लड़ रहे हैं, तो हमारा जो मेन डिमांड है वो कोई थ्योरी के बारे में नहीं है, हम इतना ही चाहते हैं कि
Yeah, the truth, people truth know come. The real history of Indian independence movement. Exactly. नेताजी के बारे में इमोशन बहुत है. नेताजी के बारे में इमोशन बहुत है. As you mentioned, two generations, and now three, third generation. Three generations. So the true history has not yet come out. So new generation to look into it, exactly. To research it, exactly. And to find out the actual facts. And then only it can be written. And now that, as I mentioned, the time is good. And at this time, this juncture, we can initiate it. Because, sir, हमारे दिल में emotion तो बहुत है. भाव भाव हमारे दिल में हैं. अब नेताजी के नाम में we get very much emotional. But the unfortunate part is, emotion is always not enough. We need to know the facts. ये historical facts हमको जानना चाहिए. आज देशवासी को ये historical facts पता नहीं है. इसीलिए वो सिर्फ इमोशन को पकड़ के ही उन्होंने रख दिया है. और इसी वास्ते आप देखिए इतने सारे थियोरीज आ रहे हैं कि ये तो ये डाइल्यूट कर रहा है. दे आर डाइवर्टिंग द पीपल्स माइंड फ्रॉम द मेन पॉइंट ऑफ व्यू फ्रॉम द रियल हिस्ट्री. एब्सोल्युटली फ्रॉम द रियल हिस्ट्री. एंड नन ऑफ दिस सो कॉल्ड रिसर्चर्स, आई एम वेरी सॉरी टू से सर, people call themselves Netaji researchers. None of these researchers are demanding that the true history should be written. They are busy with their own theories, all cock and bull stories. They are believing and they are trying to impose it on the public. That's it. That is what I object. As a citizen of India, as a common man of India, sir, I object. I object to this. Sir, I think with your guidance, we can start this initiative to bring out the true history of INA in front of people. We will need your guidance in this because you are the first person who started to bring those chapters of history in front of people as a museum or as anything. You started that initiative. So obviously, no one can be the best guide like you. No, definitely I am always ready. Whatever I can do, it would be my pleasure to do. And we will always be happy to help you, sir. If at least थोड़ा सा भी अगर हम मदद कर सके आपको, we will think ourselves very very fortunate people. And probably that would be the best tribute we can pay to Netaji on his 125th birth anniversary. Exactly. If at least we can start the initiative with something positive coming out, that would be the best tribute we can pay to him. So with this note, we are absolutely at the concluding session, concluding part of the program. And once again, we are really thankful to Mani sir for coming here this evening and share your memories with Colonel Prem Kumar Sehgal and Colonel G.S. Dhillon. And this is a nice way today we paid our tribute to Colonel G.S. Dhillon, all of our beloved Tatuji, on his 107th birth anniversary. Thank you so much, sir. And thank you, Abhijit uncle, for joining the program. My pleasure too. It's my pleasure. And Jai Hind to everyone.